के बाद आप चाहे बजरी लगाएं, डव लगाएं, कनौर लगाएं, गोल्डियन लगाएं, राल लगाएं, रिंग नेक लगाएं, वो आपकी चॉइस है। इसमें नुकसान कम और फ़ायदा ज़्यादा है। कोई पेयर जितना मर्जी महंगा हो, वो जब अपने ब्रीड पे आता है तो वो अपने पहले क्लच के अंदर अपने पैसे पूरे कर देता है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, जो फार्मिंग कर रहे हैं वो सब इस हॉबी से रज के कमा रहे हैं। जज़ाकल्लाह खैर।